हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूं सुनील और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल सो ऑटो पार्ट्स। आज जो मेरे पास में बाइक आई है हीरो की HF डिलक्स BS6 और इसका मॉडल है 2022 और लगभग ये चल चुकी है 20,000 किलोमीटर। आपको दिखा सकता हूं मैं। और इसके अंदर प्रॉब्लम ये आ चुकी है, इसका फर्स्ट और सेकंड जो गेयर है वो काफ़ी ज़्यादा आवाज़ कर रहा है। अगर इस बाइक को मिट्टी के अंदर लेके जाओ तो इसके अंदर इतनी आवाज़ आती है जैसे कि इसके अंदर इंजन है बिना ऑयल से चल रहा है या सूखा चल रहा है, इस प्रकार से आवाज़ आती है। तो मैं आपको दिखाता हूँ आवाज़ किस प्रकार से आती है। और थर्ड और फोर्थ नंबर गियर में बहुत कम आवाज़ आती है, परंतु आती उसके अंदर ही है, परंतु ज़्यादातर फर्स्ट और सेकंड में आती है। तो ये इतनी नई बाइक के अंदर प्रॉब्लम क्यों आ चुकी है और क्या प्रॉब्लम हुई है इसके अंदर, तो वो सारा इसके अंदर आपको मैं राज दिखाने वाला हूँ। तो चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। वीडियो अच्छा लगे लाइक कर दे और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर देना ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो देखने के लिए। तो मैं सबसे पहले आपको क्या है बाइक को स्टार्ट करके चेक करवा लेता हूँ। तो बाइक हो चुकी स्टार्ट, थोड़ा सा इसको वार्म अप होने देते हैं और इसके बाद में आपको मैं चेक करूँगा इसका गियर। तो गियर को चेक करने के लिए क्या करते हैं हम, मैंने फर्स्ट गियर डाल दिया है और इसका मैं थोड़ा सा एक्सीलरेटर दूंगा। तो आपने देखा किस प्रकार से आवाज़ आ रही, तो मैंने क्या किया थोड़ा सा एक्सीलरेटर दे दिया और ब्रेक के ऊपर पैर रखा। तो इसके अंदर ऐसी अब अजीबोगरीब आवाज़ आती है। अब तो लोड कम लिया है ये बाइक। ज़्यादातर क्या है हमारे यहाँ पे मिट्टी ज़्यादा है थोड़ी, तो उसके अंदर चलती है तो एक या दो बंदे बैठा के चलते हैं तो इतनी आवाज़ आती है वो चलाना भी नहीं चाहते थे। इसीलिए इस बाइक को आज खोल रहे क्या प्रॉब्लम है। तो इसको चेक किस प्रकार से करेंगे, प्रॉब्लम कहाँ पे। तो मैं सबसे पहले इसको, मेरे को लग रहा है इसके गियर के अंदर प्रॉब्लम है या बेरिंगों के अंदर हो सकता है। तो बेरिंग को कंफर्म करने के लिए मैं खोलूँगा सबसे पहले मैग्नेट साइड का कवर। तो उससे हमारे को मालूम चल जाएगा कि मेरे को एक डाउट बेरिंग पे है, उसके ऊपर देखते हैं। तो मैं मैग्नेट कवर खोल के देखता हूँ क्या उस बेरिंग के अंदर प्रॉब्लम है या नहीं। और अगर उसके अंदर प्रॉब्लम हुआ तो फुल इंजन तो इसका खोलना ही है। तो जल्दी से खोलते हैं और देखते हैं प्रॉब्लम कहाँ पे। तो गाइस इस बाइक का मैंने, जो आप देख सकते हो मैग्नेट कवर है वो असेंबली पूरा ओपन कर दिया है। तो इस खोलने से मेरे को प्रॉब्लम है इसके अंदर कहाँ पे वो मालूम चल चुकी है। तो मैंने ये जो पार्ट्स है पूरा ओपन कर दिया। तो अब आपको मैंने प्रॉब्लम दिखाऊँ। तो मैंने बाइक को गियर में डाला हुआ है, फर्स्ट ईयर कोई भी गियर में डाल दो। अब जैसे ही मैं इसका पहिया है इसको इतना हिला रहा हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पे आपको इस जगह एक गियर दिख रहा है, इसकी पोजीशन चेंज हो रही देख सकते हो आप। आपको मालूम चल गया होगा इसके अंदर प्रॉब्लम कहाँ पे आई है। इसका एक छोटा यहाँ पे बेरिंग होता है, ये जो स्प्रोकेट आप देख रहे हो इससे जस्ट बगल में एक छोटा सा बेरिंग होता है। ये बेरिंग डैमेज हो चुका है, यहाँ टूट चुका, कोई भी प्रॉब्लम है इस वजह से आप देख सकते हो इसकी जो इनपुट शाफ्ट होती है वो पूरी हिल रही है। ये देख लीजिए। तो अब इस बेरिंग को डालने के लिए हमारे को इंजन तो खोलना ही पड़ेगा, परंतु मैंने ये कवर खोल के कंफर्म कर लिया है कि इसके अंदर यही प्रॉब्लम है। तो हम जल्दी से, मैं क्या करता हूँ, वीडियो तो मैंने अभी शूट नहीं करूँगा क्योंकि काफ़ी टाइम लग जाएगा। तो मैं जल्दी से इसका इंजन ओपन कर लेता हूँ और इसके बाद में इसका जो बेरिंग है वो क्या प्रॉब्लम हुई है, कितने बेरिंग खराब हुए है वो आपको मैं दिखाऊँगा। तो मैं जल्दी से इंजन को खोल देता हूँ, इसके बाद में आगे देखते हैं। तो गाइस इंजन है जो काफ़ी खुल चुका है, आधा से ज़्यादा हेड और ब्लॉक ओपन हो चुके हैं पूरे, देख सकते हो यहाँ पे डाल दिया मैंने। और क्लच का भी मेटल काफ़ी खुल चुका है। तो यहाँ पे मेरे को डाउट ये लगा है, जो क्लच होजिंग को हम हिलाते हैं तो ये देख सकते हो इस प्रकार से हिल रहा है पूरा। तो इसके अंदर मेरे को वो छोटा वाला बेरिंग तो डाउन ही है, इसके साथ में ये भी बेरिंग बदलना पड़ेगा। तो मैं इसका पूरा असेंबली लगभग डालूँगा। तो देखते हैं खोल के क्या इसके अंदर और प्रॉब्लम है। तो इस फुल इंजन खुल चुका है तो आपको मैं कंडीशन इसकी दिखाता हूँ। तो आपको बेरिंग दिख रहा है, जो बाहर की कॉलर तो अंदर ही सेट है और एक जो इसकी बॉल है आपको दिख रही है, और ये जो अंदर की कॉलर है ये देख सकते हो पूरा सेट अलग हो चुका है। और दो बॉल यहाँ पे रखी है, दो बॉल बाहर गिर रही थी तो मैंने यहाँ पे डाल दी है, ये इतनी निकल चुकी है। और इंजन के अंदर आप देखोगे तो आपको एमरी काफ़ी ज़्यादा दिखेगी, तो इसको भी क्लीन करना है। तो गियर की कंडीशन देखते हैं। निकालते हैं गियर को पूरा बार और कॉलर को निकाल के पूरा
क्लीन कर देते हैं और फिर मैं आपको दिखाता हूँ मैं कौन सा इसके अंदर बेरिंग फिटिंग करूँगा, कितनी MRP, क्या पार्ट नंबर है, सारी डिटेल आपको दिखाने वाला हूँ। तो पहले क्लीन कर देते हैं फिर आपको दिखाते हैं। तो गाइस बेरिंग है जो पूरा क्लियर निकल चुका है बाहर, और मैं आपको दिखाता हूँ मैंने किस प्रकार से इसका बेरिंग निकाला है। तो मैं जो बेरिंग निकालता हूँ वेल्डिंग करके, क्योंकि इसका जो बीच का चूड़ी है वो तो गायब हो गया था, इसलिए मैंने इसको वेल्डिंग करके निकाला है। तो आपको भी इस प्रकार से निकालना है तो मैंने एक इस टॉपिक पे वीडियो बनाया हुआ है, तो आपको आई बटन में लिंक मिल जाएगा, वो भी आप चेक कर लेना। तो क्या है कभी कभार क्या कोई कोई क्या बताता है इसके ऊपर वो जुट वगैरह डाल के करते हैं, तो उसी प्रकार मैंने भी किया था, परंतु उसमें हो सकता है कि ये चैम्बर भी जा सकता है, इसलिए मैंने एक ट्रिक बताई है इसको निकालने के लिए। तो आप वीडियो जाके देखिए, उसमें मालूम चल जाएगा। तो अब मैं बेरिंग कौन सा डालने वाला वो दिखाऊंगा आपको। तो मेरे पास में इसके जो टोटल इंजन के अंदर बेरिंग जितने भी आते हैं, जैसे कि गियर बॉक्स हो गए और एक क्लच का हो गया, सारे बेरिंग अवेलेबल हैं। तो मैं लगभग इसके अंदर जितने भी मेरे को ख़राब लगेंगे वो चेंज करने वाला हूँ। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, ये बेरिंग के पार्ट नंबर होते हैं और इसके अंदर ये इतने बेरिंग आने वाले हैं, पूरे बेरिंगों के नंबर है और ये MRP है। तो इसके अंदर से एक बेरिंग यहाँ पे चेंज करना है, और एक चेंज तो मेरे को इसके अंदर प्रॉब्लम लग रही है, इसको भी करना है, क्योंकि मैंने जो क्लच होजिंग है उसको चेक किया था, उसके अंदर काफ़ी बबलिंग आ रही थी, तो हो सकता है इसके अंदर भी प्रॉब्लम आ गई, तो ये भी चेंज कर देंगे। तो चेक निकालते हैं इसको भी। इसको तो निकालना काफ़ी आसान है, इस साइड से हम चोट मारेंगे तो निकल जाएगा, परंतु मेन जो निकालने की तकलीफ थी वो इसके अंदर थी। अब डालते हैं और मैं जल्दी से कर देता हूँ पूरा इंजन फिटिंग, इसके बाद में स्टार्ट करके आपको सीधी इसकी आवाज़ सुनाता हूँ क्या प्रॉब्लम सॉल्व हुई क्या नहीं हुई है। तो गाइस बाइक है जो पूरी रेडी हो चुकी है, फुल इंजन मैंने इसका फिटिंग कर दिया, आप देख सकते हो, और इसका अभी तक एक लगाना है। तो मैं पहले आपको स्टार्ट करके दिखा देता हूँ इसका। तो देख सकते हो बाइक स्टार्ट हो चुकी है। तो मैं डाल देता हूँ इसका फर्स्ट गियर। तो देख लिया आपने, कोई भी आवाज़ नहीं है, बिल्कुल ही एकदम जो इंजन है वो एकदम स्मूथ हो चुका है, पहले जिस हालत से था अब उससे काफ़ी बेहतर हो चुका है, अब कोई भी आवाज़ नहीं आ रही है। तो चलिए इस करते हैं वीडियो को एंड। वीडियो के अंदर आपको थोड़ी सी जानकारी मिले तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और कमेंट करके बताना है वीडियो आपको कैसे लगा। तो मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ अगली वीडियो के अंदर, जब तक के लिए जय हिंद।